السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله we'll begin our class today of Aqeedah. Today's topic is fear of shirk. Am I audible? One of you please confirm. Yes, ma'am. Okay. Jazakallah khair. Last class we did actualization of Tawheed. Today, inshallah, we'll be covering up fear of shirk. Shirk either contradicts the base of Tawheed, removing it entirely, or diminish it, reducing its high status. Therefore, it should be the most dangerous sin to be away from anyone who wants to complete his Tawheed or to keep its base. Ab jab hum log koshish karte hain ki hum ek complete Tawheed ki taraf apne aap ko le jaye, एक परफेक्ट तौहीद की तरफ अपने आप को ले जाएं, सो उसका जो ऑपोजिट एंड है वो ये होगा कि शिर्क, किसी भी तरीके के शिर्क से हम अपने आप को बचाएं। पहले ये जानना ज़रूरी है कि वाई शुड यू बी स्केर्ड ऑफ शिर्क, आपको शिर्क से किस तरीके से एक्चुअली स्पीकिंग डरना चाहिए। रीज़न इज डेफिनेटली दैट इट इज अनफॉरगिवेबल, ऑल ऑफ अस नो इट, शिर्क is unforgivable, shirk ki maafi nahi hai. The reference from Quran on that would be from surah number 4 verse number 48. I'll type it down for you. Surah number 4 verse 48. Indeed, Allah does not forgive association with him, but he forgives what is less than that for whom he wills. It is quite apparent and clear. So what would be the general meaning of this verse? In order to warn people from any acts of polytheism, Allah Azza wa Jal stresses that he will never grant pardon to those who assign partners to him and remain so till death. On the contrary, out of his endless bounty and grace, he forgives the sin of those whom he wills, with the exception of polytheism. And it's a warning. Time and again, we find it in the Quran. It's a warning that shirk ki maafi nahi hai. On the other hand, jis kisam ka bhi guna hai, bi-idhnillah, Allah Azza wa Jal us guna ko maaf kar sakte hai. But he is giving us the warning again and again in regards to shirk. So what does shirk linguistically means? It means to make इक्वल, किसी भी चीज़ को एक सतह पे, एक लेवल पे लाने को शिर्क कहते हैं। जैसे हम कहते हैं ना, इसको इसमें शरीक कर दो, टू ब्रिंग इट टू वन पर्टिकुलर लेवल। शिर्क इन द शरिया लेजिस्लेटिवली मीन्स सेटिंग अ पार्टनर विद अल्लाह अज़्ज़ा व जल इन व्हाट इज एक्सक्लूसिव टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। सो इन रिगार्ड्स टू शरिया, इट मीन्स कि आप अल्लाह अज़्ज़ा व जल के साथ किसी को एसोसिएट करें, उनके लेवल पे, उनकी पार्टनरशिप में लेकर आए, जो एक्सक्लूसिवली अल्लाह अज़्ज़ा व जल का राइट है, जो एक्सक्लूसिवली अल्लाह अज़्ज़ा व जल की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आप उतनी लेवल, उतने स्टेटस, उतनी हद तक किसी को ले जाएं, देन इट इज़ कंसिडर्ड एज शिर्क। रिलेवेंस ऑफ द वर्स टू द चैप्टर, द वर्स सिग्निफाइज दैट असाइनिंग पार्टनर्स टू अल्लाह सुब्हान व तआला इज डीम्ड as the gravest sin in the sight of Allah Azza wa Jal. Moreover, the one who commits that grave sin will never be forgiven if he fails to offer repentance before death. So ye jo verse hai, surah number 4 verse 48, it clearly signifies ke jab aap Allah ke saath kisi ko associate karte hain ya aap Allah ke saath kisi ko partner assign karte hain to ye bahut bada guna hai Allah ki nazar mein. और जो ये बहुत बड़ा गुनाह करता है वो उसकी माफ़ी नहीं होगी, हत्ता अगर वो अपने मरने से पहले तौबा कर ले। दिस पॉइंट ऑल्सो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि शिर्क से, शिर्क की माफ़ी नहीं है अगर वो माफ़ी तलब ना करे तो, यानी मरने से पहले अगर ला इल्मी में, बदख्याली में, या बिकॉज ऑफ सम सॉर्ट ऑफ इग्नोरेंस, अगर
किसी बंदे के साथ किसी भी टाइप का शिर्क हो गया है एंड अल्हम्दुलिल्लाह सूनर और लेटर ही रियलाइजेज हिज मिस्टेक और सच्चे दिल से तौबा कर लें, अस्तगफार कर लें और फिर दोबारा से उस पर ना पलटें, तो इंशाल्लाह ताला बिइज़्निल्लाह अल्लाह इज़ मोस्ट फॉरगिविंग. बट हियर वी आर स्पेसिफिकली मेंशनिंग फॉर दोज जिन्होंने शिर्क भी किया, करते रहे मुसलसल और माफ़ी भी नहीं मांगी. मे अल्लाह फॉरगिव अस ऑल. फियर ऑफ शिर्क इज ऑब्लिगेटरी. शिर्क से डरना ऑब्लिगेटरी लेवल का एक मामला है, यानी आपको जो है इस चीज़ का हमेशा खौफ रहना चाहिए कि किसी भी तरीके का कबीरा सगीरा खफी किसी भी तरीके का शिर्क आपसे ना हो. इफ़ आई एम अ प्रैक्टिसिंग मुस्लिम, अगर मैं ईमान वाली हूँ और मैं अपने तौहीद को कंप्लीट करना चाहती हूँ, मैं अपने तौहीद को परफेक्ट करना चाहती हूँ, मैं अपने तौहीद को एक्चुअलाइज करना चाहती हूँ, तो द अदर पार्ट ऑफ इट इज़ दैट आई शुड फियर शिर्क, कि मुझे शिर्क से बचना है, शिर्क से डरते रहना है और ये पूरी कॉन्शियसली कोशिश करनी है कि किसी भी तरीके का शिर्क हम उसमें मुब्तिला ना हो. सो इट इज़ टू अ लेवल ऑफ ऑब्लिगेशन. तौहीद इज़ द ग्रेटेस्ट ब्लेसिंग दैट अल्लाह अज़्ज़ा वजल बेस्टोज ऑन हिज सर्वेंट एंड देयरफॉर वन मस्ट बी वेरी कॉशियस फ्रॉम एनीथिंग दैट कुड रिमूव और रिड्यूस दिस ब्लेसिंग. यानी आप ये समझ लें, इट्स द सेम थिंग कि अगर मैं कहूँ कि मुझको वाइट पसंद है, तो द अदर मीनिंग ऑफ इट इज कि मुझे डार्क पसंद नहीं, यानी लाइट पसंद है तो मुझे डार्क पसंद है. अगर मैं अपने आप को मुआहिद कहूँ, तौहीद परस्त कहूँ, वो जो अपने तौहीद के ऊपर कॉन्स्टेंटली वर्क कर रहे हैं, तो द अदर पार्ट ऑफ इट इज बाय डिफॉल्ट दैट आई स्टे अवे फ्रॉम शिर्क, दैट आई डोंट फॉल इनटू द ट्रैप ऑफ शिर्क. तो ये आपको बाय डिफॉल्ट ये आपके जहन में होना चाहिए. जहाँ पर अचीविंग तौहीद इज ऑब्लिगेटरी अपॉन यू, वहीं पर फियरिंग शिर्क इज ऑब्लिगेटरी अपॉन यू. ये दो चीज़ें इकट्ठी जमा नहीं हो सकती. Either it is good or it is bad. There is no midway path. La, hamesha yaad rakhna. La ilaha. First negation and then affirmation. So ye jo baat ho rahi hai, ye negation wali baat ho rahi hai. Ki kisi bhi cheez ko Allah ke level par nahi lana hai. So point number one is shirk is unforgivable. And all those points that we discussed will go under point number one. Point number two. Imam of Tawheed feared shirk. Who is Imam of Tawheed? We have been discussing this for quite some time. But for those who don't remember or who have joined recently, Imam of Tawheed is considered as Ibrahim alayhi salam, Ibrahim Hanifa, Ibrahim Khalilullah. I'll give a reference of Quran from there. Surah number 14, verse 35. I'm typing it. Surah 14, verse 35. Now what does it say? And keep me and my sons away from worshipping idols. What's the general meaning of this verse? Ibrahim alayhi salam invoked Allah Azza wa Jal to keep him and his sons away from the worshipping idols and graven images. यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम किस तरीके की दुआ कर रहे हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल से कि उनको और उनके बेटों को बुत परस्ती से और इमेजेस की पूजा करने से बचा के रखें, कीप देम अवे. कॉन्सिक्वेंटली अल्लाह अज़्ज़ा वजल रिस्पॉन्डेड टू हिज इन्वोकेशंस एंड मेड हिज डिसेंडेंट्स प्रॉफिट्स एंड कीप देम अवे फ्रॉम वर्शिपिंग आइडल्स एंड ऑल दैट इज वर्शिप्ड बिसाइड्स अल्लाह अज़्ज़ा वजल. इन एडिशन Ibrahim alayhi salam showed what makes man fearful of these idols. He says, same surah ke andar hi ek aur ek ayat aage aati hai, oh my lord, they have indeed led astray many among mankind. To Ibrahim alayhi salam ki jo ye dua thi ki unko aur unke aal aulad ko but parasti se shirk se dur rakha jaye, Allah azza wa jal responded and subhanallah we see ke major unke jo descendants hain प्रॉफिट्स नबियों के वो उनकी लाइनेज से आते हैं
अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी तरह की कोई बुत परस्ती और कोई दूसरे माबूद की पूजा उनकी जनरेशन में से नहीं हुई, बिकॉज दे वर इन द वर्क ऑफ इस्लाम एंड दावा। और इब्राहिम सलाम जो है कि उन्होंने इस चीज़ को तौहीद के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस किया और बहुत कंप्लीट एंड परफेक्ट तौहीद का एग्जाम्पल भी हमारे लिए सामने रखा है। सो द ऑपोजिट साइड ऑफ इट और द बाय डिफॉल्ट साइड ऑफ इट इज़ दैट ही फियर्ड शिर्क। उसका भी एग्जाम्पल हमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम की स्टोरीज उनके किस्से से मिलते हैं। दिस इज़ अ फैक्ट फॉर एवरी टाइम एंड प्लेस। इफ अ मैन गेट्स टू नो मैनी अमंग मैनकाइंड हैव फॉलन इनटू मेजर शिर्क, ही मस्ट बी फियरफुल दैट ही हिमसेल्फ मे फॉल इनटू द डीप वेल ऑफ डार्कनेस। यानी शिर्क जो है वो इस तरीके का अंधेरा वाला डीप कुएं की मानिंद है, अंधा कुआं जिसमें से निकलना बहुत मुश्किल है। एंड फॉर अस, यानी कई बार ऐसी हमारी ज़हनियत होती है ना कि एक बार कर लिया या जाने दो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सब करते हैं, दुनिया करती है। अनस बिल्ला अस्तफरला लाजिम, अगर आपको माफ़ी का टाइम ना मिले और उसी हालत में आप पे आपकी मौत आ जाए तो फिर आप सोचें कि कितना बड़ा मामला हो सकता है। और इसीलिए इससे डरना बनता है, इसीलिए आपको डरना इससे लाजिम है। एंड आप जितना बचेंगे उतना आपके लिए वो बेहतरीन होगा, बिकॉज जितना आप शिर्क से बचेंगे उसका इफ़ेक्ट क्या होगा, आपकी तौहीद स्ट्रांग होगी इंशाल्लाह। व्हाई वाज इब्राहिम अलैहिस्सलाम अफ्रेड ऑफ शिर्क? आपको क्यों लगता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम शिर्क से इतना डरते थे? बिकॉज ही न्यू वेल दैट ही कुड नॉट बी सेफ फ्रॉम वर्शिपिंग आइडल्स एक्सेप्ट बाई द हेल्प एंड गाइडेंस ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, नॉट बाई हिज ओन नॉलेज और पावर। यहाँ पर यह एक नुक्ता समझना बहुत ज़रूरी है कि बुत परस्ती या किसी भी तरह की शिर्क जो है वो आपकी किसी काम नहीं आने वाली, आपको कोई प्रोटेक्शन, कोई सेफ, कोई चीज़ आपको प्रोवाइड नहीं कर सकती। मदद और हिदायत सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ा वजल के तरफ ही आपको मिलने वाली है। और आप अपनी काबिलियत, अपनी सलाहियत पे भी डिपेंड नहीं कर सकते। ऑनेस्टली बेस्ट से बेस्ट स्किल बंदा हो, बेस्ट से बेस्ट टैलेंट आपके पास हो, बेस्ट से बेस्ट रिसोर्सेज आपके पास हो, लेकिन वो आपके काम में नहीं आ सकते हैं पॉजिटिवली जब तक के अल्लाह की मर्ज़ी शामिल ना हो। तो जब द एंटायर पावर लाइज इन द हैंड्स ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, तो फिर हम वो अल्लाह का हक जो है, वो अल्लाह का जो राइट है, वो हम किसी और को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कैसे दे सकते हैं? देयरफॉर वन शुड टर्न टू अल्लाह अज़्ज़ा वजल टू प्रोटेक्ट हिम फ्रॉम ऑल काइंड्स ऑफ शिर्क। हमें जो है इस चीज़ को अच्छी तरह से, यानी अल्लाह की अहमियत, अल्लाह का पावर, अल्लाह की सिफत, अल्लाह की जो स्टेटस है, अगर वो आप एक बार समझ लेते हैं, वो आपके दिलो दिमाग और रूह के अंदर अच्छी तरह से बैठ जाती है, फिर आपको किसी और एंटिटी की ज़रूरत नहीं पड़ती। बट इसकी नॉलेज होना और इस नॉलेज को अपने दिलो दिमाग पे अच्छी तरह से बसा लेना और अपने सारे उमूर, अपने सारे अमाल उस ही डायरेक्शन में करना, जब आपका जो दिल का रिश्ता अल्लाह अज़्ज़ा वजल के साथ लव, होप एंड फियर का हो जाता है, मोहब्बत, खौफ एंड रजा, तब जाके आपके एक्शंस जो हैं उसी तरीके से बेस्ड होंगे। अगर आप हाफ हार्टेडली, आपको अल्लाह पे पूरा तवक्कुल नहीं है, आपकी अल्लाह पे इस्तेआना पूरी नहीं है, तो आप ना अल्लाह से डरेंगे, ना आपको अल्लाह से उस तरीके की मोहब्बत होगी, ना आपको अल्लाह से उस तरीके का खौफ होगा। तो इस अल्लाह के साथ अपना रिश्ता जो है ऑन अ डेली बेसिस यू हैव टू कीप नर्चरिंग एंड स्ट्रेंथनिंग, तब जाकर आपको रियलाइज़ होता है कि आप किस तरीके के रब के साथ जुड़े हुए हैं और उस रब को नाराज़ नहीं करना है और उस रब की के जितने भी हुकूक हैं वो अदा करना है और उस रब के मुकाबले में कोई भी शय नहीं हो सकती। ये एक रोज़ का मामला है, एवरी सिंगल डे आपको इस पे वर्क करते रहना है। अनलेस यू डोंट पुट इन योर हार्ट एंड सोल इनटू इट, यू विल नॉट रियलाइज इट।
I'm going to quote a hadith here. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to say often, ایک دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر کیا کرتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, او کنٹرولر آف دا ہارٹس میک مائی ہارٹ سٹیڈی فاسٹ ان یور ریلیجن. جیسے میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ آئی ہوپ آل آف یو گائیز نو دس دعا, اف یو ڈونٹ نو اٹ ان شاء اللہ آئی ول ٹرائی ٹو پوسٹ اٹ ان دا گروپ. لیکن اس دعا کو مسلسل پڑھا کریں کیونکہ اس کی معنی بہت اچھی ہے. ہمارے جو دل ہیں وہ اللہ کی فنگرس کے بیچ میں ہوتے ہیں, اینڈ یو نیور نو کب کون سا ٹرن لے لے گا دل. تو آپ نے کنٹینیوس اللہ سے دعا کرنی ہے کہ ہمارے دل کے اندر استقامت دے اور ہم ہمارے دین پر جو ہے نا مسلسل صحیح راستے پہ رہیں, اور ہمارا دل جو ہے وہ اپنے رب کے ساتھ جڑا رہے اور دین اسلام پہ بنا رہے. اور ہمیں اگین آئی ریمائنڈ, نیور بی ویری پراؤڈ اینڈ ایروگنٹ اباؤٹ یور سیلف. آپ کے سامنے کچھ لوگ آئیں گے جن کے عقیدے میں آپ کو فلاز نظر آئیں گے. ڈونٹ بی ججمنٹل, ڈونٹ بی لٹل دیم. ان لوگوں کو آپ نے نیچا نہیں دیکھنا ہے. آپ کی نیت ہونی چاہیے کہ آپ ان کے لیے دعا کریں, ان کو ان کی اصلاح کریں پیار اور حکمت اور بصیرت کے ساتھ. لیکن کبھی بھی کسی کو بھی اس طریقے سے نہ آپ نیچے دیکھیں کہ میں تو بہت پاک, بہت نیک, بہت پرہیزگار, صحیح عقیدے والی, اور یہ دیکھو کیسا گنہگار اور مشرک اور کافر اور فاسق اور وٹ ایور. یو نیور نو کون کب کہاں اللہ تعالیٰ کس کے اعمال بدل دے, کس کی ہدایت چھین لے, کس کو ہدایت دے دے. یو نیور نو. سو ڈونٹ ایور جج اینی بڈی, ڈونٹ ایور بی لٹل اینی بڈی, ڈونٹ بی پراؤڈ آف یور نالج اینڈ یور عقیدہ اینڈ یور دیٹ یو آر پرفارمنگ سو مینی گڈ ڈیڈس. آپ کبھی بھی اس خوش فہمی میں نہیں رہنا, بیکاز ٹائم اینڈ اگین دیر آر مینی پلیسز ویئر وی ہیو بین پوائنٹڈ آؤٹ اینڈ وی ہیو سین. ہم نے سیرہ پڑھی ہے, ہم نے دیکھا ہے کس طریقے سے کوئی بہت بڑے بڑے گناہ کر کے بڑے گناہ گار, بڑے مشرک, لیکن اللہ نے ان کو ان کے مرنے سے پہلے ہدایت دے دی. اینڈ وی ہیو آلسو سین ان دا اسلامک ہسٹری دیٹ کوئی بہت پوری زندگی اپنی نیکیاں کرتے رہیں اور آخری پل میں ان کے کچھ اعمال بگڑ گئے. سو اپنی اچھے اعمال پہ, اپنی ہدایت اور اپنی نالج پہ گھمنڈ نہیں کرنا ہے, نیور ایور. In fact, we'll be coming to that type of shirk also. But just as a word of caution, I keep reminding myself and I keep reminding you کہ پلیز الحمد للہ کر کے جتنا عاجز رہ سکتے ہیں آپ اتنا رہیں, کبھی بھی ججمنٹل نہ بنے. Going forward, point number 3, ریا, show off. ریا, show off, شرک الاصغر. It's a minor shirk. اب یہ minor shirk ہے لیکن اس سے سب سے زیادہ لوگ ڈرتے ہیں. دا تھنگ دیٹ آئی فیئر موسٹ آف یو آل از دا مائنر شرک, ریا, وچ از شوئنگ آف. ایسی کیا بات ہے جو سارے نیک لوگ جو تھے وہ اس شرک سے ڈرا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وارننگ دی تھی مسلمس کو, ناٹ ٹو پرفارم ڈیووشنل ایکٹس ان آرڈر ٹو شو آف اور ٹو گیٹ پیپلز ایڈمیریشن. He deemed showing off an act of minor shirk which would render all acts of worship contaminated with it null and void. Yani humne dekha hai pehle sessions mein humne jana tha conditions of worship kya thi. Two conditions. One was doing your act solely for the sake of Allah Azza wa Jal. Ki hum ibadat ki jo do condition hai, first condition hai ki Allah ki khatir ikhlas ke sath kare, theek hai. Dusri condition, on the way of Nabi sallallahu alaihi wasallam, jo Nabi sallallahu alaihi wasallam ka tareeqa tha us pe kare. Ye do conditions met hoti hain, then it is being the like accepted by Allah azza wa jal. Jo pehli wali condition hai, ikhlas. What do you mean by only for the sake of ikhlas? Uska maani ye hai, it should be free from any show off, it should be free from any riya, it should be free from any suma that I want the praise or the fame of the people. Jab tak main apni koi bhi amal, کوئی بھی عبادہ صرف اور صرف خالص اللہ کے لیے نہیں کروں گی, وہ ریجیکٹ ہو جائے گی. یعنی اٹ شوڈ بی فری آف شو آف. دیٹ از واٹ اٹ از آل اباؤٹ. ریلیونس آف دا حدیث ٹو دا چیپٹر. دس حدیث وارنز دا بلیورز اگینسٹ دا پرپیٹریشن آف مائنر شرک, ویئر ایز دا فارمر ٹو ورسز وارن اگینسٹ اپروچنگ ایکٹس آف میجر شرک. دس دا پریزنٹ چیپٹر ایلیبریٹس آن دا ٹو مین categories of polytheism. ایک اور ایک حدیث ذہن میں آ رہی ہے اس کے ریگارڈنگ
कि जो ये रिया है वो इसलिए भी खतरनाक है क्योंकि ये किस तरीके से एंटर होता है आपको पता भी नहीं चलेगा। ये किस तरीके से एंटर होता है? जैसे कि काली रात में काले पत्थर पर काली चींटी आ रही है। आप सोचे कितना इंट्रिकेट एक्सप्लेनेशन है ये कि आपको पता भी नहीं चल रहा है एंड यू आर गेटिंग इन्वॉल्व इन दिस काइंड ऑफ माइनर शिर्क। अंधेरी रात में काली अंधेरी रात में काले पत्थर पे काली चींटी चल रही है। यू वोंट बी एबल टू सी टू फिगर आउट। हम फिगर आउट नहीं कर पाते हैं कि हम नोइंगली अननोइंगली अनइंटेंशनली इस खफी शिर्क या शिर्क अल असगर में मुब्तिला हो रहे हैं। रिया शो ऑफ, रिया इज अ माइनर शिर्क एंड इट नलीफाइज द डीड दैट इज कंटेमिनेटेड विद इट बिकॉज अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल डज नॉट एक्सेप्ट एनी डीड अनलेस इफ इट वॉज डन सिंसियरली एंड प्योरली फॉर हिज सेक। तो आप अगर कोई सलाह कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, नॉर्मली आप जो स्पीड में पढ़ते हैं उस स्पीड में आप पढ़ रहे हैं, सडनली आपने देखा कोई आपके पीछे आया है और आपका सजदा जो है वो तवील होते जा रहा है, बड़े सुकून से आप रुकू कर रहे हैं। यू सी वॉट हैपन्स? इट्स अ वेरी नॉर्मल जनरल थिंग, होती है, हम सब करते हैं। मे अल्लाह फरगिव अस ऑल, मे अल्लाह मेक अवर इबादा खालिस ओनली फॉर सेक ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल। या रब, आप किसी को सदका दे रहे हैं, यू आर मेकिंग श्योर आसपास कोई देखे कि आप दे रहे हो। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, हम रोज़मर्रा पे करते हैं, हम अपने मुंह से जाहिर करते हैं, हम अपने एक्शन से जाहिर करते हैं, हमारे वर्ड्स हमारे एफर्ट्स जितना हम कर रहे हैं वो नलीफाइड, नलीफाई होने के साथ साथ, ख़त्म होने के साथ साथ, बातिल होने के साथ साथ हम एक शिर्क अल असगर में भी मुब्तिला हो रहे हैं। वे औज़ुबिल्लाह, यानी आप देखें नुकसान पे नुकसान। द प्रॉफिट फियर द सिन ओवर हिज ओन कंपेनियंस डिस्पाइट देयर स्ट्रॉन्ग फेथ एंड तौहीद बिकॉज इट इज़ ईजी टू एंटर इन टू द हार्ट्स ऑफ द पीपल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अपने सहाबाज के लिए भी इसके लिए परेशान होते थे और अपने लिए भी, बिकॉज ये बहुत ईजिली आपके दिल में एंटर हो सकती है, ये मुश्किल बात नहीं है, ये आराम से दाखिल हो जाती है आपके दिल और दिमाग पर और आपके ऊपर हावी होकर आपके नेक आमाल को बातिल करके आपको शिर्क अल असगर में मुब्तिला कर देती है और आपको पता भी नहीं होता। इनफैक्ट इन मसनून असकार बहुत सारी दुआएं हैं जिसमें वी आर सीकिंग प्रोटेक्शन फ्रॉम ऑल दिस। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, लेट मी मेक अ नोट, आई ट्राई टू पोस्ट दोस दुआ ताकि हम हैं अपने डेली असकार के रूटीन में हम लोग जो हैं इसकी भी दुआएं करें क्योंकि वो एक अच्छी प्रैक्टिस है। दैट वी शुड मेक दुआ टू प्रोटेक्ट आर सेल्व्स फ्रॉम ऑल सॉर्ट्स ऑफ शिर्क। ओके, हाउ टू क्योर द हार्ट फ्रॉम दिस डिजीज? अच्छा, इससे पहले एक और एक पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम जानेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों कहा कि उन्हें भी इस चीज़ की बहुत फिक्र है या ये इस शिर्क से डरते हैं। अगेन द पॉइंट विच अराइजेज इज कि ये लोगों का जो ईमान था, जो सहाबाज थे, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे खुद, उन लोगों का ईमान, उन लोगों का अकीदा तौहीद कितना स्ट्रांग था, बट येट दे वर स्केर्ड ऑफ इट। उसकी क्या वजह हो सकती है? बिकॉज ये हिडन है, ये खफी है, ये ऐसे दिखता नहीं है, दिस इज़ नॉट अपेरेंट। यानी अगर एक मुशरिक बुत परस्ती कर रहा है, ओके, आइडल वर्शिपिंग कर रहा है, वो नज़र आ रहा है हमें, वो इधर उधर दरगाह और मज़ारों पे जाके सजदे कर रहा है, वो दिख रहा है हमें, वो गैरुल्ला के नाम पे कुर्बानियाँ कर रहा है, वो दिख रहा है हमें, इट्स अपेरेंट। लेकिन ये पर्टिकुलर जो उमूर है ये हिडन है और बहुत ज़्यादा इसको तलाशना पड़ता है या अ वेरी स्ट्रिक्ट क्वेश्चनिंग ऑफ द मोटिव्स इन ऑर्डर टू फाइंड इट। इसको तो पहले एक्नॉलेज करना या डायग्नोस करना ही मुश्किल है। इट इज़ खफी, इट इज़ असगर, इट इज़ हिडन, इट इज़ इनसाइड मैटर ऑफ हार्ट एंड इट इज़ बिलवड टू द सेल्फ। ये हमारी खुद की नफ्स के लिए एक कहते हैं ना, इट सेटिस्फाइज योर सोल, ये आपकी नफ्स को खुश करता है अंदर से, ये आपको एक फीलिंग ऑफ प्राइड एंड सेटिस्फैक्शन एंड कंटेंटमेंट दे रहा होता है, विच इज़ नॉट अ ट्रू कंटेंटमेंट इन इट सेल्फ
बट इट मेक्स यू फील गुड, आपको अच्छा लग रहा होता है कि हाँ भाई लोग देख रहे हैं, लोग तारीफ कर रहे हैं, लोग मुझे अच्छा समझ रहे हैं। और चाहे जो भी है, इट इज़ अ शिर्क, चाहे ये शिर्क अल असगर है, छोटा शिर्क है, मगर है तो शिर्क, विच मीन्स शिर्क है और शिर्क इज अनफर्गिवेबल, शिर्क की माफी नहीं है। एंड वे अज़ुबिल्ला, अगर इस हालत में मौत तारी हो जाती है तो आप सोच लें इस्तग़फ़ारुल्लाह लाज़िम क्या मामला हो सकता है। एंड देन द फर्स्ट विद विच द फायर विल सेट अ ब्लेज विद विल बी थ्री पीपल हु हैड डन प्रिज्यूमेबली गुड डीड्स बट वेर कंटेमिनेटेड विद रिया। एक और एक जगह पे जहाँ मेंशन है कि जो जहन्नम की आग भड़काई जाएगी, तीन कैटेगरी ऑफ लोगों का मेंशन है, उसमें से एक कैटेगरी ये वाले लोग हैं जिन्होंने नेकियां की लेकिन वो रियाकारी से ख़राब हो गई थी। तो आप सोचें ये मामला छोटा नहीं है, इन स्पाइट ऑफ द वर्ड शिर्क अल असगर, लेकिन शिर्क है और ये सारी उसके साथ अटैच्ड एलिमेंट्स हैं। डू यू थिंक दिस इज़ अ स्मॉल थिंग? इब्राहिम अलैहिस्सलाम उससे डर रहे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे डर रहे, सहाबाज उससे डर रहे, और हम लोग बेबाक, वी आर नॉट इवन कंसर्न, हमें पता तक नहीं होती है कि शिर्क की लेयर्स क्या होती है। हमने सिर्फ चंद मोटी मोटी बातें समझ रखी है एंड वी आर ट्राइंग टू जस्ट फॉलो इट ब्लाइंडली विदाउट एनी नॉलेज, विदाउट एनी कंटेम्पलेशन, विदाउट एनी कॉन्शियसनेस। तो अब इसका हल क्या है, हाउ टू क्योर दिस डिजीज फ्रॉम आवर हार्ट्स, उसके चंद स्टेप्स हैं। लेट्स अंडरस्टैंड दैट टू इन्वोक अल्लाह अज़्ज़ा वजल टू हेल्प वन गेट रिड ऑफ दिस डेंजरस सिन। जैसे मैंने आपसे कहा कि हर चीज़, हर वक्त, हर वट एवर इज गोइंग थ्रू योर हेड एंड हार्ट, उसका सोल्यूशन किसके पास रहेगा? अल्लाह अज़्ज़ा वजल के पास। तो सबसे पहला अल्लाह से दुआ करनी है कि ये इस टाइप के जो गुनाह हैं, इस टाइप के जो डिस्ट्रॉय कर देने वाली चीज़ें हैं, उससे अल्लाह ताला हमें महफूज रखें। वी हैव टू कॉन्स्टेंटली मेक दुआ फॉर दिस। नंबर टू, टू रिमेंबर दैट द डीड दैट वन इज़ डूइंग विल बी वॉइड एंड वर्थलेस ऑन द डे ऑफ जजमेंट। यानी वो सारी, हमें इस चीज़ के बारे में अपने आप को याद यानी दिलाते जानी है कि पहाड़ों जितनी बड़ी नेकियाँ होंगी और वो मिट्टी या धूल कर दी जाएंगी। हमारी नेकियां, हमारी मेहनत, हमारी मशक्क़त, हमारा टाइम, हमारा पैसा, हमारी एफर्ट्स नल और वॉइड हो जाएंगी जस्ट बिकॉज ऑफ दिस वन थिंग। नंबर थर्ड, टू रिमेंबर दैट इट इज़ फूलिश टू वर्क फॉर द सेक ऑफ पीपल हु आर पुअर एंड वर्थलेस इंस्टेड ऑफ फॉर अल्लाह अज़्ज़ा वजल। यानी हम किसको इम्प्रेस करने जा रहे हैं? वो लोग जो खुद मोहताज हैं, वो लोग जो खुद, उनकी कोई इस्तेदात नहीं कि वो अपने आप को किसी सिचुएशन से बाहर निकाल सकें, उनको इम्प्रेस करने जा रहे हैं हम, और किसको नाराज़ करने जा रहे हैं? अल्लाह अज़्ज़ा वजल को। ये सौदा आप देखें कि यानी दो जो एलिमेंट्स को कंपेयर करने की कोशिश कर रहे हैं, उसकी तो कोई बिसात ही नहीं है। ये लोग हेल्पलेस और वर्थलेस लोग हैं, उनको खुश करके आप उनसे क्या हासिल करेंगे? और आप इसके, इस एक्ट के वजह से किसको नाराज कर रहे हैं? अल्लाह अज़्ज़ा वजल को। इट इज़ डेफिनेटली नॉट वर्थ इट। एंड देन नंबर फोर्थ, टू सप्लिकेट विद द दुआ दैट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉट अस इन दिस सिचुएशन। ये दुआ हदीस में से हमें मिलती है, इंशाल्लाह आई विल पोस्ट दैट फॉर श्योर। ओ अल्लाह, वी सीक रेफ्यूज इन यू फ्रॉम टेकिंग अ पार्टनर विद यू इन वर्शिप नोइंगली, एंड वी सीक योर फॉरगिवनेस फ्रॉम टेकिंग इट अननोइंगली। जैसे मैंने आपसे कहा कि नोइंगली एंड अननोइंगली हमसे शिर्क होता है, नोइंगली अननोइंगली अनइंटेंशनली हमसे इस तरीके का शिर्क होता है। मे अल्लाह प्रोटेक्ट अस। हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, हमें कॉन्शियस रहना है, मेहनत करनी है, दुआ करनी है और इससे बचना है। टू रिमेंबर दैट ऑन टॉप ऑफ नलिफाइंग हिज गुड डीड्स ही विल बी पनिश्ड फॉर हिज शो ऑफ एन इनसिंसियरिटी। तो सिर्फ ये नहीं कि आपके नेकियां जीरोड हो जाएंगी, आपको इसकी सज़ा भी मिलेगी, अनाउज़ बिल्ला। तो ये मामला छोटा नहीं है। अभी जो हमारा लास्ट पॉइंट है कि इसकी पनिशमेंट भी होगी, जैसे मैंने आपको एक हदीस का मफहूम बताया था
कि द हेल फायर विल बी किंडल्ड विद इट. ये सब चीज़ों को ना हमें छोटा नहीं समझना है. यानी आई डोंट इवन वॉन्ट टू कंपेयर और डोंट इवन वॉन्ट टू गिव यू अ फील ऑफ इट. लेकिन आप सोच लें कि अगर हम सोचते हैं कि हमारे दिमागों में ये सुकून रहता है कि हमने कलमा पढ़ लिया है, जन्नत तो हमारी पक्की है, थोड़ी सी सज़ा नौज़ुबिल्लाह जहन्नुम में काट लेंगे और फिर आ जाएंगे. ये छोटा मामला नहीं है. एक पल के लिए भी अगर आपको थोड़ा सा आइडिया लेना है तो जलती हुई फायर के अंदर 5 या 10 सेकेंड अपनी फिंगर जला के देख लें. ये ठंडी वाली आग है. तो डोंट इवन थिंक अबाउट इट कि हम लोग उसको झेल सकते हैं. बहुत शदीद है, बहुत आज़ाबनाक है. वी डोंट वॉन्ट टू एक्सपीरियंस इवन फॉर अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड. और इसी की दुआ करें कि अल्लाह हमें हमसे राज़ी हो और हम लोग जो हैं इस टाइप की शिर्क और इस टाइप के गुनाहों से अपने आप को अल्लाह ताला हमें बस कैसे भी करके बचाए और बिला हिसाब किताब हमें जन्नत में डाले या रब. बिकॉज ये सोच या ये जो कम्फर्ट जोन है ना हमारे जहनों में, हर हमने कलमा पढ़ा हुआ है, हम बहुत नेक हैं और हम जन्नत में लाजमी जाएंगे, इस सोच के ऊपर वर्क करना पड़ेगा. वो कम्फर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा और थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी लाजमी. पॉइंट नंबर 4, शिर्क लीड्स टू हेल फायर. जैसे हमने पिछले चैप्टर्स में पढ़ा था, द मोर वी वर्क ऑन द तौहीद, हम अपने तौहीद को कंप्लीट करेंगे, हम अपने तौहीद को परफेक्ट करेंगे, तो हमें क्या किसकी गारंटी होती है? बिइज़्निल्लाह जन्नत की गारंटी होती है और जहन्नम से हमें निजात मिलती है, सिक्योरिटी मिलती है. उसी तरीके से अगर शिर्क में मुब्तिला है तो वो कन्फर्मेशन है नौज़ुबिल्लाह कि जहन्नम पक्की. Whoever dies while calling upon a rival god other than Allah Azza wa Jal will enter the fire. This is the words of the hadith. Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam states that if a person sets any false god as a rival to Allah, either by invoking or imploring such a false god for assistance and remains so until he dies, he will be doomed to the hellfire. Agar koi bhi banda kisi bhi maabood ko अल्लाह के अपोजिट में खड़ा करके उसकी इबादत करता है, उससे उस पर तवक्कुल करता है, उससे उसकी इबादत के सारे फॉर्म्स यानी दुआ करना, मन्नत मांगना, उसके लिए कुर्बानियां करना, और उसी हालत में फौत हो जाता है, तो डेफिनेटली जहन्नम उसके नाम है. कॉलिंग अपॉन अ राइवल गॉड अदर देन अल्लाह इज़ अ फॉर्म ऑफ अ मेजर शिर्क बिकॉज सप्लिकेशन इज़ वर्शिप रादर इट इज़ द ग्रेटेस्ट फॉर्म ऑफ वर्शिप. यानी दुआ करना, दुआ जो है हाईएस्ट फॉर्म ऑफ इबादा है. अगर वो किसी भी राइवल गॉड, किसी भी माबूद को उस लेवल पे ले जाकर ये हाईएस्ट लेवल ऑफ इबादा करता है तो ये तो मेजर शिर्क है फॉर श्योर. एंड अमंग द शिर्क दैट सम ऑफ दिस उम्मा हैव स्लिप्ड इनटू इज द कॉल ऑफ द डेड सीकिंग देयर हेल्प टू ईज पेन एंड हार्डशिप्स. यानी मरे हुओं से दुआ करना, मजारों पे जाना, ओके, जिन जिन्नात की मदद लेना, उनसे डरना, उनके लिए सर्टन कुर्बानियाँ या एक्शन करना कि वो हमें हार्म ना पहुँचाए. देर इज़ नो अटोनमेंट ऑफ सच एन एक्ट एक्सेप्ट रिपेंटेंस एंड गोइंग बैक सिंसियरली टू अल्लाह अज़्ज़ा वजल. अगर जैसे मैंने पहले कहा कि ला इल्मी में, इग्नोरेंस में अगर ये गुनाह हो गए हैं तो सिंसियरली इसकी तौबा की जाए, अल्लाह से फॉरगिवनेस सीख की जाए. क्योंकि अगर कोई इस हालत में बिना माफ़ी बिना तौबा के मर जाता है तो फिर फॉरएवर एंड एवर एंड एवर जहन्नम उसका ठिकाना है. दिस अनडाउटेडली कॉल्स फॉर द अटमोस्ट फियर ऑफ इट एज इट वॉइड्स ऑल गुड डीड्स एंड एडमिट्स इट्स परपेट्रेटर इन हेल फायर फॉरएवर. क्योंकि इसमें कोई डाउट नहीं है, बार बार वार्निंग्स इन द कुरान, वार्निंग्स फ्रॉम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो इसमें कोई दो राहें नहीं है, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है. बी वेरी सर्टन कि अगर कोई इस गुनाह में मुब्तिला होता है और इसी में उसकी हालत मौत आ जाती है, हो जाती है उसमें मौत तारी, तो बिना माफ़ी के तो फिर उसका फॉरएवर ठिकाना जहन्नुम है. एज ऑफ नाउ कोई क्वेश्चन या डाउट है? इज देयर एनीथिंग एनीबडी वुड लाइक टू डिस्कस? जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम.
जी लुबना बोले, यू वांट टू ऐड समथिंग देयर? नहीं मैं ऐड नहीं करना चाह रही, मैं इसी पॉइंट के ऊपर ना थोड़ा सा और बात करना चाह रही थी। ये जो बात है ना कि दुआ अल्लाह के अलावा किसी और से नहीं मांगनी चाहिए, ठीक है, तो बहुत अरसा पहले तक ना हम लोग, यानी हमारे जो आम लोग हैं वो यही समझते हैं कि दुआ जो है वो इबादत की फॉर्म ही नहीं है, यानी इबादत की शक्ल नहीं है जी। इसलिए हम जो है वो देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे लोग हैं जो मजारों पर जाते हैं और दुआएं करते हैं और वहां पर नवाफिर भी पढ़ते हैं, जी ठीक है, तो नफल नमाज के लिए भी वो, यानी हमारे आम जो अफराद है ना, लोग हैं आम आवाम लोग, उनके अंदर ये सोच है ही नहीं कि ये भी खालिस इबादत है जो सिर्फ अल्लाह के लिए होनी चाहिए, जी सही है ना। यानी हम जैसे मन्नत मानना है, मन्नत मानते हैं ना, उसमें भी अल्लाह से एक वादा किया जाता है, इसमें भी यानी एक मिसकॉन्सेप्शन है कि लोगों को ये पता नहीं है कि ये भी एक इबादत की शक्ल है जो अल्लाह के अलावा किसी और के लिए जायज नहीं है। तो बिल्कुल ये इसका इल्म होना बहुत जरूरी है कि कौन सी चीज जो है वो शिर्क में चली जाएगी सही। अगर हम ऐसा समझते हैं या ऐसा सोचते हैं या ऐसा करते हैं, ठीक है ना। तो यानी बहुत बारीक सी एक लाइन है तो इधर शिर्क के अंदर ना, यानी आपके कॉन्सेप्ट सी एकदम आपको शिर्क में मुलव्वस कर देते, शिर्क में फेंक देते, सोच ही है ना, सही, ठीक है ना। तो इन कॉन्सेप्ट का क्लियर होना बहुत जरूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। जैसे आपने कहा कि बहुत नेक लोगों को भी अपने बारे में बहुत फिक्र रहती थी और हमें पता ही नहीं कि रियाकारी है क्या, और हमारा क्या कहते हैं, चाहे वो शादी का फंक्शन हो और चाहे वो कोई फौतगी का कोई गैदरिंग मजलिस है, सिवाय रियाकारी के हमारे पास रह क्या गया है, कुछ है सिवाय लोगों को खुश करने के, सिवाय लोगों को राजी करने के, और हम कुछ भी नहीं करते, और उसके लिए जो कुछ भी करना चाहते हैं वो करते चले जाते हैं, है या नहीं? बिल्कुल सही। यानी चाहे हमारा खुशी का मौका हो खानदान में या गमी का हो, सिर्फ खानदान और बरादरी को ही तो हम राजी कर रहे होते हैं, और इस राजी करने में हम अल्लाह को कितना नाराज कर चुके होते हैं हमें पता भी नहीं चलता, और हम कहते हैं कि हमारे पास तो ऑप्शन ही नहीं है, यानी हम अपने जो ऑप्शन है ना या जो रास्ते हैं वो खुद ही बंद कर लेते हैं, इसलिए कि हम निकलना नहीं चाहते वहां से, हम वहीं पे फंसे रहना चाहते हैं, जबकि लोग कभी खुश नहीं होते। बिल्कुल, आप जितना ही उनको खिला लें, जितना ही उनको मना लें, जितना भी कर लें, लेकिन सिर्फ अल्लाह को राजी करना हमारा एम होना चाहिए, ना कि लोगों को राजी करना। टोटली राइट। ये जो बड़े बड़े गुनाह हम कर रहे हैं ना, जिसमें रियाकारी जो आज हमारा टॉपिक है, की वजह ही यही है कि हम इस चक्कर से निकलना ही नहीं चाहते, हम अपने आप को हेल्पलेस समझ रहे हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा शौरी कोशिश करें ना, सोच समझ कर यहाँ इस चक्कर से निकलने की, तो हम निकल सकते हैं, है या नहीं? सही। इसके लिए मजबूत ईमान की जरूरत होगी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से हमें सीखना पड़ेगा कि वो कैसे उन मुआशरे के चक्करों से निकले थे, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम कैसे उस शिर्क से निकले थे, उन्होंने ऐलान किया था कि हम आपके साथ, मुआशरे को क्या किया था, बताया था कि हम आपके साथ इन कामों में शामिल नहीं है, लेकिन हम उन कामों में शामिल रहते हुए अपने ईमान को बचाना चाहते हैं, ये दो अलग चीजें, क्यों ना श्रीन, ऐसा ही है ना? नहीं बिल्कुल, इसमें बहुत ज्यादा मेहनत, और जैसे तुमने कहा कि अपने तरफ से एक तो अवेयरनेस, नॉलेज, अल्लाह की मदद, और उसमें कंटिन्यूसली आपको मेहनत करती रहनी पड़ेगी, बिकॉज ये जिंदगी कंटिन्यूसली चलती रहती है, और हम सैडली इस सोशल और कल्चरल दलदल में फंसे हुए हैं कि हमने सिर्फ दुनिया वालों को ही और वही झूठी रस्में कस्में फॉलो करना है हमने ब्लाइंडली, तो उससे निकलने के लिए आपको बहुत बड़ा जिगरा और अल्लाह की अच्छी मदद और हिदायत की जरूरत है। तो जब तक कि आपका दिल इसके ऊपर फर्म नहीं होगा, आपसे ये काम नहीं होंगे। तो आप बस कंटिन्यूसली दुआ करते रहें, मेहनत करते रहें, अपने इल्म में इजाफा करते रहें, तब जाकर ये हिम्मत अल्लाह ताला आपको देंगे इंशाल्लाह। तो अभी हम आगे, I have to just explain in more 10 minutes, 15 minutes. एक पॉइंट और, ये जो ओपोजिशन आती है ना जी, ठीक है, ये जो एक कश्मकश आती है, ये एक अंदर से होती है और एक बाहर से होती है, यानी एक आपका अपना नफ्स जो है ना, वो आपको उन चीजों की तरफ खींच रहा होता है, जैसे अभी आपने क्या कहा, क्योंकि नफ्स उससे खुश हो रहा होता है रियाकारी से ना, आपका अपना जो है ना, अपनी जात उससे खुश हो रही होती है कि मैं जाहिर हो रहा हूँ, मैं नजर आ रहा है लोगों को कि मैं कितना नेक हूँ, एक अंदरूनी आपके ऊपर प्रेशर होता है और एक प्रेशर जो है ना वो एक्सटर्नल होता है, बैरूनी प्रेशर होता है, यानी जो आपके रस्म और रिवाज और आपके खानदान का, इन दोनों प्रेशर के ऊपर हमें कंट्रोल करना होगा, खुद को भी कंट्रोल करना और बैरूनी प्रेशर को भी काबू करना, ये एक बहुत, यानी बहुत बड़ी एक कोशिश
के जरिए ही हो सकता है और एक मुसलसल कोशिश के साथ ही हो सकता ये है। जिहाद है, बहुत बड़ा जिहाद जी, है। ये बहुत बड़ा जिहाद है, सही बात है। और ये जो क्योंकि है मुआशरे यानी के, देखिए मुआशरे के रिदम के साथ चलना जो है ना, ये बहुत आसान होता है। जिधर मुआशरा जा रहा है हम भी चले जाएं, लेकिन अपने सोसाइटी के अगेंस्ट चलकर जो अल्लाह की मदद पाकर हम फिर कामयाबी हासिल करते हैं, तो ये वही कामयाबी होती है जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फिर इमामत के दर्जे पे पहुंचा देती है। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक और है, इसलिए और रोल नबी मॉडल सल्लल्लाहु हमारे अलैहि वो वसल्लम हैं। भी, बिल्कुल हमारे रोल मॉडल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। इन्हीं दोनों के लिए उसवा हसना का लफ्ज अल्लाह ताला ने कुरान में इस्तेमाल किया, हाँ क्योंकि जी, उन्होंने अपने पूरी सोसाइटी के अगेंस्ट सिर्फ फर्दे वाहिद थे जिन्होंने तौहीद को पकड़ के रखा था, चाहे उसके लिए उनको आग में फेंका गया, चाहे उसके लिए उनको जो है वो बिलावतन कर दिया बायकॉट किया गया। गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बायकॉट किया गया। तो 3 साल तक उनको खाने के लिए ढंग से कुछ नहीं मिला, ये छोटी का कुर्बानियां नहीं थी। और हमें एक वक्त का खाना नहीं मिलता ना, तो हम कैसे वावेला मचाते हैं। तो कुर्बानियां भी तो उस दर्जे की देनी पड़ेंगी ना लाजम सोसाइटी से टक्कर लेने के लिए, चलिए ना। लाजम तो लाजम। और ये ये नहीं जो खुद जंग है ना, को, ये हमेशा से रही और जी हमेशा रहेगी लुबना। हमेशा रहेगी, ये गज़वे बदर से शुरू हुई और आप देखेंगे मलहमतुल कुबरा तक चलेगी, दज्जाल के साथ जो फितना होगा हाँ जी उसमें हाँ जी, वहां ये तक एंड चलेगी, तक, ये एट द एंड तक लास्ट। चलेगी। जी आखिरी मार्का भी यही होगा, हक और बातिल का, तौहीद हाँ और शिर्क का। और इस वक्त इंडिया तो पूरे का पूरा मैदान जंग बना हुआ है, तौहीद और सुभान शिर्क का। और सुभान अल्लाह। कैसा, और मैं कहती हूँ, अक्सर सोचती हूँ इंडियन लोगों का दर्जा अल्लाह ने कितना बुलंद बनाया होगा, रियल इनके जिहाद, अमार और इनका सब्र, और ये हर वक्त एक जिहाद की हालत में। बिल्कुल माशाल्लाह, मैं कहती हूँ अल्लाह ताला इनको हिम्मत दे, जो आमीन वहां पर आमीन। रहकर अपने दीन को बचाए हुए हैं, तौहीद पर कायम है, वो वही कामयाब लोग हैं, वल्लाह माशाल्लाह वही कामयाब लोग हैं जो बिल्कुल अपने बिल्कुल। बच्चों को इस वक्त दीन सिखा रहे हैं जबकि वो शिर्क से घिरे हुए हैं। और अलहमदुलिल्लाह अल्लाह पाकिस्तानियों को भी और हमें भी पूरी दुनिया के मुसलमानों को हिम्मत दे और आमीन समझ दे, और हम आमीन। सोच सके समझ सके कि फर्क कहाँ है, आखिर हाँ हमें और उनमें फर्क क्या है, बिल्कुल तौहीद और शिर्क का ही तो है। बिल्कुल। जी जी सो गोइंग आगे, फॉरवर्ड, गोइंग फॉरवर्ड, ये जो जैसे लुबनान अभी, ये एक्चुअल लाइफ में हमारे साथ बिल्कुल क्या हो रहा है और उसके टिप्स क्या होने चाहिए, यही चीज को हमें समझना है। बुकिश थियरी लैंग्वेज नॉलेज जो है हम गेन कर लेते हैं, लेकिन उसकी एप्लीकेशन हमारे रियल लाइफ में कैसी होनी चाहिए, वो हमें, उसका जो स्किल है ना बेदनिल्ला, वो आना बहुत जरूरी है। तो आपने अपनी लाइफ में रोज जायजा लेना है, अल्लाह की मदद लेनी है और पल पल इसको आगे इंशाल्लाह स्ट्रॉन्ग करते जाना है, अपने आप को तौहीद में कंप्लीट और परफेक्ट करना है, और कोशिश ये करनी है कि हर अकसाम जो शिर्क की है उससे बचना है। सो पॉइंट नंबर 4, शिर्क प्रिवेंट्स फ्रॉम एंटरिंग पैराडाइज, यानी जहां पर हम अनौजबिल्ला अपनी सीट जहन्नम में पक्की कर रहे हैं, वहां पर अपने लिए आप ये बिल्कुल समझ लें कि जब जहन्नम में पक्की हो गई तो आउट ऑफ पैराडाइज, जहां जन्नत से बाहर है, बिल्कुल बाहर है। हदीत के वर्ड्स ये हैं, हू एवर मीट्स अल्लाह अज़्ज़ा वजल विदाउट हैविंग एसोसिएटेड एनीथिंग विद हिम विल एंटर पैराडाइज, एंड हू एवर मीट्स हिम हैविंग एसोसिएटेड एनीथिंग विद हिम विल एंटर द फायर। खुली खुली सी बात है कि शिर्क नहीं किए जन्नत बेइज़्नल्लाह, शिर्क किए जहन्नम, यानी ये कंफर्म है। द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिक्लेयर्स दैट हूएवर डाइज व्हाइल अडॉप्टिंग मोनोथीज्म विल डेफिनेटली बी एडमिटेड इनटू पैराडाइज, इफ ही परसिस्टेंटली कमिट्स अ मेजर सिन एंड डाइज विदाउट रिपेंटेंस, ही विल बी रिफर्ड टू अल्लाहस डिवाइन विल, ही मे बी फॉरगिवन एंड दस परमिटेड इनटू पैराडाइज और बी एडमिटेड इनटू द हेल फायर फॉर अ लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम बिफोर एंटरिंग द पैराडाइज। अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिचुएशंस बता रहे हैं अलग अलग। एक बंदा जो अकीदा तौहीद पे था, अल्हम्दुलिल्लाह उसी हालत में फौत होता है, बिइज़्निल्लाह जन्नत में दाखिल। दूसरा बंदा है जिसके अकाउंट में मेजर सिंस है, गुनाह कबीरा है, वो बिना तौबा के फौत हो जाता है। अब ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल की मर्ज़ी है कि उसके गुनाहों को, कबीरा गुनाहों को भी माफ़ कर दें और उसको जन्नत में दाखिल कर दें, या फिर उसको कुछ टाइम के लिए उसकी गुनाहों की सज़ा के लिए जहन्नम में रखें थोड़े लिमिटेड टाइम, और फिर बाद में उसको माफ़ करके जन्नत में दाखिल कर दें। बट अगर एक बंदा इस हालत में जाता है कि वो मेजर शिर्क, जो शिर्क के कबीरा में मुब्तिला हो, वो कभी भी कभी भी कभी भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा। लेकिन अगर वो गुनाह शिर्क के सगीरा में हो मुब्तिला, वो अल्लाह की मर्ज़ी भी है उसको थोड़े टाइम के लिए जहन्नम में रखे, या उसके साथ क्या मामला करे, या उसके लिमिटेड पीरियड में रखे जहाँ तक कि उसके अच्छे नेक नेकी वाले जो उमूर है वो आउटवे करें उसके गुनाहों को,
तो हमें अभी ना मेजर और माइनर का थोड़ा सा फर्क समझना है। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगी इसको जितना सिंप्लीफाई आपके लिए कर सकूं। अगर कोई क्वेश्चन रहेगा तो नो वरीज, वी विल डिस्कस इट फर्दर, जब तक कि आपको इसका जो फर्क समझना आ जाए कि कौन सी एक्शन मेजर शिर्क की कैटेगरी में जाएंगे, कौन से माइनर के अंडर जाएंगे। इसको जरा गौर से फोकस करके सुने, इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह इसकी फहम हम लोग सबको आ जाएगी इंशाल्लाह ताला। तो मेजर इसके जो कैटेगरी हैं शिर्क के, वो दो हैं, मेजर शिर्क एंड माइनर शिर्क। तो मेजर शिर्क की डेफिनेशन क्या है? सिंपल एंड स्वीट, अल्लाह अज़्ज़वजल के साथ किसी को पार्टनर करार देना। अब जैसे हमारी तौहीद की तीन अकसाम थी ना, तौहीद अर-रुबूबिया, तौहीद अर-उलूहिया, तौहीद अस्मा व सिफात, उसी तरीके से मेजर शिर्क की तीन अकसाम बन जाती है, शिर्क अर-रुबूबिया, शिर्क उलूहिया, शिर्क अस्मा व सिफात। यानी वो सारी सिफतें रब की जो सिफत है, क्रिएटर, ओनर, मुदब्बिर यानी मैनेजर या नर्चरर, ये वाली कैरेक्टरिस्टिक्स हम किसी को नहीं दे सकते। किसी को इल्मिल गैब नहीं हो सकता, किसी ने किसी चीज को क्रिएट नहीं किया। यानी हम लोगों ने ये जो अल्लाह की सिफत है वो सिर्फ अल्लाह की ही सिफत है। तो जो तौहीद और रुबूबिया के जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे, अगर आपने वो कैरेक्टरिस्टिक्स किसी क्रिएशन को दी, किसी मखलूक को दी, तो वो मेजर शिर्क की रुबूबिया की अकसाम होगी। ओके, नंबर टू मेजर शिर्क कैटेगरी, नंबर टू शिर्क उलूहिया। किसी भी फॉर्म ऑफ इबादा, कोई भी फॉर्म ऑफ इबादा, किसी भी औलिया को, किसी भी मरे हुए इंसान की मदद लेना, कोई जिन जिन्नात, कोई भी चीज के अंदर आप जो इबादत की फॉर्म है वो आप अल्लाह अज़्ज़वजल के सिवाय किसी और को डायरेक्ट करेंगे, तो वो शिर्क कबीरा अंडर उलूहिया जाएगा। यानी एक्ट्स ऑफ वर्शिप डायरेक्टेड टू अदर एंटिटीज बिसाइड्स अल्लाह अज़्ज़वजल विल गो अंडर द कैटेगरी ऑफ मेजर शिर्क उलूहिया। ठीक, नंबर थर्ड शिर्क कबीरा अस्मा व सिफात, यानी अल्लाह ताला की जो भी एट्रीब्यूट्स हैं, ब्यूटिफुल नेम्स ऑफ अल्लाह अज़्ज़वजल विद द कैरेक्टरिस्टिक्स, उस कैरेक्टरिस्टिक्स को अगर आप किसी और क्रिएशन को आप उसकी तरफ उसको डाइवर्ट या डायरेक्ट करेंगे, इट विल फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ मेजर शिर्क अस्मा व सिफात। अब इसके दोनों के अंदर एक और एक चीज समझना जरूरी है, मेजर और माइनर के अंदर। डेफिनेशन हमने समझ ली, मेजर शिर्क की डेफिनेशन हो गई इज टू टेक पार्टनर विद अल्लाह अज़्ज़वजल इन द रुबूबियत, इन उलूहियत या अस्मा व सिफात। ठीक है, माइनर शिर्क, एक्ट्स रिफर टू अ शिर्क इन द कुरान एंड सुन्ना विदाउट रीचिंग द डिग्री ऑफ मेजर शिर्क। यानी कुरान और सुन्ना पे से हमें वो सारे अमाल और उमूर मिलते हैं, देयर आर डीड्स एक्चुअली, उसकी पूरी लिस्ट है कि कौन कौन से हैं। मैं इंशाल्लाह आई विल ट्राई टू पोस्ट दैट एज वेल, द लिस्ट ऑफ मेजर एंड माइनर शिर्क के एक्शंस। ठीक है, व्हाट वी डिराइव फ्रॉम कुरान एंड सुन्ना, वो एक बार हमें जानना जरूरी है लाजमी कि वो कौन कौन से एक्शंस हैं एज पर द कुरान एंड सुन्ना जिसको माइनर शिर्क करार दिया गया है। उसके बाद कोई बंदा अगर मेजर शिर्क के अंदर मुब्तिला होता है तो वो इस्लाम से खारिज है, ही इज रिमूव्ड फ्रॉम द फोल्ड्स ऑफ इस्लाम। लेकिन माइनर शिर्क जो है डज नॉट रिमूव इट्स परपेट्रेटर फ्रॉम द फोल्ड्स ऑफ इस्लाम, वो इस्लाम से खारिज नहीं होता। हाँ, उससे शिर्क सगीरा हुआ है लेकिन वो इस्लाम के फोल्ड में अभी तक मौजूद है। अगर मेजर शिर्क फर्गिव नहीं हुआ, यानी मेजर शिर्क करने वाला माफी तलब करने से पहले उसको मौत आ गई, और अगर वो इसी इसमें हालत में चला गया तो हमें पता है कि उसके साथ बिइज़्निल्लाह क्या मामला होने वाला है। और माइनर शिर्क का क्या है, इट इज नॉट फॉरगिवन लाइक अदर सिंस एंड विल बी बैलेंस्ड विद गुड डीड्स व्हिच इज हेवियर। यानी अगर किसी बंदे ने माइनर शिर्क किया है और उसने माफी नहीं मांगी है तो उसकी गुड डीड्स के हिसाब से उसका वजन होगा, और फिर विच एवर इज हैवियर उसके हिसाब से उसका मामला होगा बिइज़्निल्लाह। मेजर शिर्क में जो बंदा मुब्तिला होता है उसके डीड्स जो है नलीफाई हो जाते हैं, गुड डीड्स गए जाया, और माइनर शिर्क के अंदर जो मुब्तिला होता है उसके सिर्फ वो वाले शिर्क के जो डीड्स होते हैं ना
वो वाले नलीफाई होते हैं, सारे के सारे जाया नहीं होते। जो मेजर शिर्क करके बिना माफी मांगे मौत की हालत में जाता है, तो वी नो कि वो जहन्नम में फॉरएवर अपनी सीट उसने कंफर्म कर ली है। लेकिन माइनर शिर्क जिसने किया है और वो इस हालत में मर जाता है, उसकी पनिशमेंट तो है लेकिन वो फॉरएवर हेल फायर में नहीं रहेगा। ये जो शिर्के सगीरा में इन्वॉल्व है। अब मेजर शिर्क की चंद एग्जांपल्स मैं आपको दूं कि मरे हुए को बुलाना, उनसे मदद तलब करना और उनके लिए जानवरों को ज़िबा करना, मन्नतें मांगना, कस्में उठाना। और माइनर शिर्क विल बी रिया, अल्लाह के सिवाय किसी और की कस्में उठाना, ये रियाकारी और माइनर शिर्क की एग्जांपल हो गई। सो माइनर शिर्क भी अब इसकी दो कैटेगरी आ रही हैं। आप अपने दिमाग में मैपिंग कर रहे हो, हाँ, शिर्क टू कैटेगरीज, मेजर एंड माइनर। ओके, मेजर के अंदर फिर तीन कैटेगरी आ रही है, रुबूबिया, उलूहिया एंड अस्मा व सिफात। अब हम माइनर शिर्क की तरफ आएंगे। माइनर की दो कैटेगरी हो रही है, एक है अपेरेंट और एक है हिडन। अपेरेंट की मानी जो दिख रहा है और हिडन इज खफी, जो छुपा हुआ है। तो दिखने में कौन कौन से डीड्स आ रहे हैं? सेइंग्स यानि आपके कलिमात, कस्में उठाना, दूसरा तावीज़ पहनना, कोई पत्थर पहनना, कोई मेटल पहनना, ये दिखने वाले उमूर हैं खफी शिर्क के, सॉरी माइनर शिर्क के, शिर्क अलसगर। और छुपे हुए जो हैं, ओके, जो खफी माइनर शिर्क हैं, उसमें कौन सा आ जाएगा? रिया, कि हम शो ऑफ कर रहे हैं, हम अच्छे डिड्स कर रहे हैं और लोगों को दिखा रहे हैं। और दूसरा आ जाएगा सुमा, सुमा यानी लोगों के अंदर अपनी अच्छी रेपुटेशन बने या फेम हो मेरी, मैं फेमस हो जाऊं। तो ये अपेरेंट में नहीं, हिडन माइनर शिर्क में आ जाएगा। तो इसका क्लैरिटी आ गई आपको, माइनर शिर्क की दो अकसाम, एक अपेरेंट एक हिडन। अब मैं आपको चंद एग्जांपल देती हूँ एंड आई वांट यू टू आंसर मी कि ये मेजर शिर्क है या माइनर शिर्क है। आई वांट यू टू गिव मी ऑनेस्ट, जितना आप समझे हैं उससे हमें और दूसरों को भी थोड़ी याद दहानी हो जाएगी। तो जो लोग इसको अटेम्प्ट करना चाहते हैं प्लीज अपने आप को अनम्यूट करिए और तैयार हो जाइए। ओके सबा, बिलीविंग दैट दिस यूनिवर्स हैज अ क्रिएटर बिसाइड्स अल्लाह, ये मानना कि जो ये पूरी मिल्कियत है, ये यूनिवर्स है, इसका क्रिएटर कोई और है अल्लाह के सिवाय, ये मेजर शिर्क है या माइनर शिर्क है? और आपको एक्सप्लेन भी करना मुझे, हाँ, मेजर शिर्क है। मैम दिस इज मेजर शिर्क एंड दिस इज शिर्क रुबूबिया। बारकल्लाह फिक, वेरी गुड सबा। नंबर टू, थैंक यू। जिन्होंने बोल दिया है वो ट्राई करें कि दूसरी सिस्टर्स इसको अटेम्प्ट करें। यस मलीहा, दिस इज फॉर यू, सेइंग इफ इट वाज नॉट फॉर अल्लाह एंड सो वी वुड नॉट हैव बीन सेव्ड। अगेन, would not be for Allah Azza wa Jal and so, we would not have been saved. ये कौन सा शिर्क है और क्यों? Maliha, are you replying or are you cooking? मुझे लगता है मलिहा कुछ हमारे लिए बना रही है। Yes, no, sorry. जी, मैं just किचन में भी साथ साथ हूँ इसलिए सुन नहीं पाई थी कि आप क्या कह रहे हैं। ओके, क्वेश्चन ये है कि मैं अगर नौज़बिला ऐसे बात करती हूँ, ये मेरे डायलॉग्स हैं कि इफ इट वाज नॉट फॉर अल्लाह एंड सो वी वुड नॉट हैव बीन सेव्ड, तो ये मेजर शिर्क होगा कि माइनर शिर्क होगा? आप क्वेश्चन रिपीट कर दो एक दफा। मैं पांचवी बार रिपीट कर चुकी हूं मलिहा, आई वांट योर फोकस बिकॉज़ मैंने पांचवी बार ही क्वेश्चन बोला। इफ एनीबॉडी एल्स वांट्स टू अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन। नहीं, मैं फोकस ही सुन रही थी एक्चुअली, बस अल्लाहू अकबर। ओके, इफ इट वाज नॉट फॉर अल्लाह एंड सो वी वुड नॉट हैव बीन सेव्ड, इज दिस अ माइनर शिर्क और अ मेजर शिर्क एंड एक्सप्लेन? ये मेजर शिर्क है, उर्दू में भी बोले ना, उर्दू में समझ आएगी कि अगर मैं ये कहूँ कि मुझे
अगर अल्लाह के साथ साथ मैं किसी और का भी नाम लूं और कहूं अगर ये और अल्लाह और ये बंदा ना होता तो हम आज नहीं बचते, नहीं, ये मेजर शिर्क है, ये मेजर शिर्क की कैटेगरी में आएगा, क्यों और कौन सी? और ये इसलिए मेजर शिर्क की कैटेगरी में आएगा, मुझे नाम अरबिक में उसका इस वक्त नो माइंड में प्रॉब्लम, नहीं आ रहा है, क्योंकि नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, मैं आज साथ साथ लिख नहीं रही हूँ एक्चुअली. नो प्रॉब्लम. नूर, आप मेरे बताना एक्चुअली चाहेंगे? हाँ जी, मेजर शिप में आएगा, लेके किस, क्यों आएगा, कैसे आएगा, मतलब थोड़ा एक्सप्लेन करें. अल्लाह बराबर कर रहा है ना उसको, दूसरे अल्लाह के बराबर कर रहा है ना. ओके ओके. सबा, आप कुछ ऐड करना चाहती हो? मैम, दिस विल बी शिरकल उलूहिया. शेरकर इबादत के लिहाज से? इबादत के लिहाज से तो मैम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को ही वो डिवोट करना चाहिए ना, द कॉज ऑफ एनीथिंग, वेदर इट इज गुड और बैड. एक्चुअली एक्चुअली इट्स अ ट्रिकी क्वेश्चन. ये डिपेंड करेगा ऑन सिचुएशन, बिकॉज ये देखा जाए तो अल्लाह की अस्माउ सिफात में भी आ रहा है कि अल्लाह इज द प्रोटेक्टर, राइट? तो हमने अल्लाह का प्रोटेक्शन भी उसमें डाल दिया. उसके बाद यस, वी आर कॉलिंग ऑन टू पीपल एंड गिविंग देम क्रेडिट, तो ये उलूहिया में भी आ जाता है. तो इट इज अ मिक्स क्वेश्चन. वेरी गुड फॉर ऑल दोज हु ओके. अटेम्प्टेड, बारकल्ला फीकुम. अच्छा, अभी थर्ड क्वेश्चन आ रहा है, स्लॉटरिंग फॉर द जिन, यानी जिन के लिए कुर्बानी करना, ये कौन सी कैटेगरी में आएगा, मेजर शिर्क या माइनर शिर्क? मेजर, क्यों मेजर नूर? इसलिए कि कुर्बानी सिर्फ अल्लाह के लिए क्योंकि कुर्बानी एक इबादत का वाला उम्र है, राइट? है और ये सिर्फ अल्लाह के लिए की जाती है. एग्जैक्टली. तो ये मेजर शिर्क उलूहिया में आएगा. हाँ, अच्छा, दूसरा क्वेश्चन, तावीज पहनना ताकि हम इवल आई से बच सकें, ये कौन सा है, मेजर या माइनर? मैम, हेलो तावीज पहनना हेलो मेजर है या माइनर मैम, शिर्क? ये माइनर शिफ्ट में आता है मैम. वेरी गुड. माइनर क्यों शाजिया? ये अपारेंट होता है ना, जो दिखता है, वेरी जो गुड, दिखा रहा है कि वेरी गुड. ये माइनर शिफ्ट ये माइनर शिर्क अपेरेंट में आएगा. वेरी गुड. अच्छा, है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम उठाना या किसी इंसान की कसम उठाना? हाँ जी, मैम ये भी माइनर शिफ्ट में ही आता है वेरी मैम, गुड. ये भी माइनर शिर्क में ही आएगा और इट इज अपेरेंट में ही, अपेरेंट, जो इट इज अपेरेंट. अपेरेंट माइनर शिर्क. वेरी गुड. अच्छा, ये बिलीव करना कि मैं किसी नुजूम के पास जाऊंगी और उसके पास गैबे इल्म है, मैं फ्यूचर प्रेडिक्ट करने जाऊं, ये मेजर शिर्क में आएगा या माइनर में आएगा? मेजर में आएगा, क्यों? इसलिए कि अल्लाह को गैब का इल्म है ना. ओके, कौन सी वाली शिर्क की कैटेगरी कौन सी होगी, कौन सी मेजर शिर्क की कैटेगरी में आएगा ये? शिर्क अस्माउ सिफात में आएगा कैसे? मैम, क्योंकि एट्रीब्यूट्स ऑफ अल्लाह हो गया ना, इल्मुल गैब. इल्मुल गैब रुबूबिया में भी आएगा एंड अस्माउ सिफत में भी आएगा, दोनों में आएगा. ओके ओके. ऑलराइट, बारकल्लाह फीकुम. अच्छा, फरिश्तों को इन्वोक करना, उनसे दुआ करना, उनसे तलब करना हेल्प, मेजर शिर्क, ये भी मेजर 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 शिफ्ट में आएगा. कौन से कैटेगरी मेजर में शिफ्ट. जाएगा? बराबर शरीक करना ना. हाँ जी, अस्मा और शिफ्ट, उलूहिया एंड शेकुल उलूहिया है ना, अस्मा अस्मा दोनों में दोनों में आएगा. वेरी गुड. सो अभी हम लोगों के सामने, यानी एक अच्छी तरह से इसकी एक आइडिया आ चुकी है कि कौन सा किधर जाएगा, क्या होगा. अभी मुझे चंद आप वो बताएं कि अगर कोई मेजर शिफ्ट की हालत में जाता है तो क्या वो उस पर क्या लाजिम होगा, मैम. कहाँ जाता है? जो मेजर शिर्क में जहन्नम. मुब्तिला है उसके लिए क्या लाजिम है, कहाँ पर उसका ठिकाना है? विल नॉट गेट इन पैराडाइज. अच्छा, कोई मेजर शिर्क नहीं करता है, माइनर शिर्क करता है, उसके साथ क्या मामला हो सकता है? मैम वो अपने गुनाहों की माफी मांग ले तो अल्लाह इज द मोस्ट फॉरगिविंग, मे बी अल्लाह विल फॉरगिव हिम. उसके डिपेंड करता है उसके जो सिंस है या जो माइनर शिर्क है और उसके या जो गुनाह माफ हो जाए और फिर ओके निकाल. ओके. थर्ड थर्ड सिनेरियो. हाँ, अगर कोई तौहीद पे जाता है मगर उसके पास मेजर सिन है और वो कंटिन्यूअसली माइनर सिंस भी करता जा रहा है,
और उसने माफी नहीं मांगी, उसके साथ क्या मामला होगा? वापस रिपीट करती हूँ, कोई अकीदा तौहीद पे मरता है लेकिन उसने मेजर सिन किया है जिसकी उसने माफी नहीं मांगी है और वो मुसलसल माइनर सिंस भी करता जा रहा है, उसके साथ क्या मामला होगा? उसको भी जहन्नम में ये डाला जाएगा, लेकिन शायद अल्लाह उसको माफ कर दे, ये अल्लाह का उसके ये जहन्नम में डाला हुआ स्टेटमेंट रॉन्ग है। सीधा सीधा हम बोलेंगे इट इज अंडर द विल ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, ये अल्लाह का मामला है फिर, ठीक है, क्योंकि वो अकीदा तौहीद पे है, दैट इज इम्पोर्टेंट फॉर अस, अकीदा तौहीद पे है, उसे कबीरा सगीरा गुनाह होते रहे, उसने माफी नहीं मांगी है, ये प्योरली अल्लाह की मर्जी है, क्योंकि वो अकीदा तौहीद पे था तो अल्लाह की मर्जी है, बिइज़्निल्लाह अल्लाह उसके सारे गुनाहों को माफ कर दे या कुछ टाइम के लिए उसको पनिशमेंट दे, इट इज अंडर द विल ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल। सो अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव कंप्लीटेड दिस फियर ऑफ शिर्क एंड आई थिंक जिस तरीके से हमने अभी एक्टिविटीज की है, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ऐसे लग रहा है कि आप लोगों की क्लैरिटी आ गई है। मे अल्लाह गिव फर्दर हम लोगों को इसके ऊपर अल्लाह ताला फहम दे और इसको फॉलो करने के लिए हम लोगों को अल्लाह ताला बहुत सारी हिदायत और तौफीक दे या रब। यस सबा यस मामा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैम, मुझे दो क्वेश्चंस पूछने हैं। पहली बात तो लोग कहते हैं कि जैसे कहीं से बहुत वो नॉइज आ रही है ना किसी से, हां बोलिए। मैम कुछ लोग कहते हैं कि कसम अगर अल्लाह के लिए ले, अल्लाह के नाम से कसम ले तो वो ठीक है, लेकिन आपने बताया कि वो रॉन्ग है। मैंने क्या बताया, अल्लाह के सिवा किसी की कसम लेनी नहीं, अल्लाह की कसम ले, लेकिन अच्छा, उसके ऊपर ना कंडीशंस अप्लाई होती है, लाइक व्हाट आपने वो कसम को फिर पूरी करनी है, कैसे करनी है, हमारा एक पूरा चैप्टर है उसके ऊपर, आप इंशाल्लाह वेट फॉर दैट चैप्टर बिकॉज वाउस के ऊपर पूरी हमारी चैप्टर है। आगे बोले मैम। और मैम दूसरा क्वेश्चन ये है कि जो आपने तावीज का बताया था, तो पीपल से कि जो हम तावीज पहनते हैं उसमें भी कुरान की आयत होती है, तो मैम वो उसका क्या है? हालांकि मैम ये किसी हदीस से तो साबित नहीं है, तो मतलब फॉर द सेफर साइड तो इंसान को नहीं करना चाहिए जो चीजें हदीस और कुरान में नहीं है, बट स्टिल फॉर पीपल हु डू इट, तो मैम उनके लिए क्या आपका व्यू है? मैं बताती हूँ आपको, देखो अभी फॉर एग्जाम्पल आपको, आप बीमार हो तो आपको कहा गया है कि आप दवा लीजिए, तो वो दवा जो है आप खाती हो कि गले में लटकाती हो? मैम खाते हैं। खाते हैं प्रिसाइजली, कुरान इज शिफा, कुरान के अंदर शिफा है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी चीजें, इनफैक्ट देयर इज आई डिडंट वांटेड टू मेंशन दिस ईयर बट आई एम स्टिल मेंशनिंग बिकॉज यू क्वेश्चन, वन ऑफ द ओपिनियंस है जहां पर परमिसिबिलिटी ऑफ सर्टन कुरानिक वर्सेस दी गई है, लेकिन मेजर ऑफ द ओपिनियंस जो है ना, जो बोलते ना एनोनिमस नहीं, यूनानिमस ओपिनियन है लोगों की, जो इकट्ठा जो मजमुआ है, वो कहते हैं इस चीज से बचें तो ज्यादा बेटर है तावीज। अब आप दूसरा इसका नुकता देखें, कुरानिक वर्सेस को आप गलासत की जगह पे ले जा रहे हैं, यू आर गोइंग इन टू द वॉशरूम्स, ओके, उसके बाद आप यू आर स्टिल नॉट श्योर क्योंकि आपके पास रेफरेंसेस नहीं है कि वो कौन सी वर्सेस को आप अपने गले में टंगा के फिर रहे हैं, ये सोचकर कि ये तावीज आपको बचाएगा, तो ये खुला खुला शिर्क हुआ कि नहीं हुआ? नहीं मैम, मैं तो आई एक्सेप्ट कि ये शिर्क है, बट फॉर पीपल हु डू इट दे से कि वो तो कुरान की ही आयत है। अभी अगेन आई विल रिपीट हमने कॉज को पकड़ के नहीं रखना है, हमने कुरान को अपने गले में लटका के नहीं रखना है, कुरान हमारी हिदायत के लिए है, कुरान हमारे लिए एक शिफा का जरिया है, नॉट बाय स्टिकिंग इट टू अवर बॉडीज, उसको हमने गले में लटका के नहीं फिरना है, उसका एक तरीकाकार है, उसके अंदर से हमने नसीहत लेनी है, उसके अंदर से हमने लेसन्स लेने हैं, उसको अपनी लाइफ में अप्लाई करना है, उसको पढ़ना है, उसको आगे पहुंचाना है, नॉट टू हैंग इट ऑन अवर नेक्स एंड अवर बॉडीज। अभी जैसे हनी के अंदर शिफा है, ठीक है, बट इसका मतलब ये है कि मैं उसकी बॉटल अपने गले में लटका के फिरूं और ये सोचूं कि वो मुझे शिफा देगी, तो ये देखा जाए तो ना तो मेरे फायदे के लिए आ रही है, सेकेंडली मेरा अकीदा इसमें खराब हो रहा है कि आई एम बिलीविंग एंड ट्रस्टिंग इन दैट कि मैं ये लटका के फिरूंगी तो मुझे प्रोटेक्शन हो रही है, तो ये तो खुला शिर्क है। तो ये भले आप कुरानिक वर्सेज यूज कर रहे हैं, मैं अल्लाह के नाम का लॉकेट पहन के घूमूं थिंकिंग दैट अल्लाह का नाम विल सेव मी, नो, माई बिलीफ इन अल्लाह विल सेव मी, माई ईमान इन अल्लाह विल सेव मी, ये लटका के फिरने का, जब मेरे पास हदीसें मौजूद हैं जो कहती हैं कि नहीं करना है, तो फिर मैं अपने आप से कैसे कर सकती हूँ ये काम, थिंकिंग कि ये तो कुरानिक वर्स है। ये तो वही वाली मिसाल होगी जो हमने पहले डिस्कस किए थे कि लोग जैसे हमें हुक्म किया है कि हम दो सजदे करें, अगर मैं तीसरा सजदा करूँ, मैं सजदा ही तो कर रही हूँ, गाना थोड़ी गा रही हूँ, अल्लाह की इबादत ही हो रही है, लेकिन वो रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि इबादत की कंडीशन क्या है, वन for the sake of Allah Azza wa Jal, दूसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे, तो अगर मैं ये दो conditions fulfill नहीं करती हूँ
और मेरे पास हदीस मौजूद है विच सेज दैट इट इज रॉन्ग, इट इज अ काइंड ऑफ अ शिर्क, तो फिर मैं क्यों करूंगी और करके फिर मैं ये एक्सेप्ट करूं कि मैं सही कर रही हूँ? इट विल नॉट वर्क, इट इज टोटली फॉरबिडन, खलास, इट इज अ फॉर्म ऑफ अ शिर्क एंड इट इज नॉट हेल्पिंग मी एंड मोर ओवर बेहुरमती हो रही है, तो मैं क्यों करूंगी? व्हाई विल आई डू दैट? या इसकी बहुत सारी है ना तावीज रिलेटेड बहुत सारा कंफ्यूजन है. इंशाल्लाह इंशाल्लाह आई विल पोस्ट दैट डिटेल्स आल्सो, वॉच आउट फॉर द इंफॉर्मेशन इन द ग्रुप. हां और कोई क्वेश्चंस है इसके रिलेटेड? अभी एक्चुअली मंथ ऑफ रबीउल अव्वल है ना, इसमें बहुत सारी मनगढ़ंत चीजें और बहुत सारी चीजें घूमेंगी. अभी आज भी मैंने दो चार चीजें डाली हैं, आप लोग प्लीज उसको रीड करें. व्हाट्सएप पे मैसेजेस चल रहे हैं कि हम बिलियन सलावात जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजेंगे और हम लोग इकट्ठे पढ़ेंगे और उसको इकट्ठा करके फिर उसको बख्शवाएंगे. आई मीन जस्ट इमेजिन ऑल दिस एक्टिविटीज फॉर व्हाट. आप बिदा की एक्टिविटीज को बड़े शौक से कर रहे हैं और बड़े जोश से उसको फैला रहे हैं. Just think about it. What is permissible and what is not? Do we have any references? Do we have any evidences? क्या सहाबाज ने ऐसा किया था? In fact, we have hadith which says and allows us कि कौन सी चीजें हम जमा में कर सकते हैं, कौन सी चीजें हम नहीं कर सकते हैं, किसको refute किया गया है. तो हमें उसको समझना बहुत जरूरी है. और सिर्फ ये सोचें कि नहीं दरूद ही तो पढ़ने, लेकिन आप देखें वो पूरी act जो है क्या वो permissible है कि नहीं है. और फिर मौलदन नबी, उनका बर्थडे सेलिब्रेशन का आप देखें कैसा हुजूम लगना है. तो ये सब हमें, वी हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हेन वी से वी आर स्टूडेंट्स ऑफ नॉलेज, हम अकीदा की तालीम हासिल कर रहे हैं. तो हमें अभी ये प्रैक्टिकल यूसेज, अभी ये हमारा टेस्ट का टाइम आ रहा है, क्या एक्शन होगा हमारा, हाउ आर वी गोइंग टू डील विद इट. क्या हमारे फैमिली हमारे रिलेटिव्स में कोई है जो इस चीज के ऊपर इंसिस्ट करते हैं? क्या आर वी एबल टू टॉक टू देम, कन्विंस देम बिइज़्निल्लाह? ये अभी आपका इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी. आपको जो भी मटेरियल चाहिए इन रिगार्ड्स टू हदीथ एंड कुरानिक वर्सेस, आई विल पोस्ट इट, ताकि आप कभी किसी से बात करें तो आपके पास बात करने के लिए यू शुड हैव दैट सर्टेन लेवल ऑफ नॉलेज एंड हिकमत के साथ. आई विल अगेन रिपीट, हिकमत के साथ. किसी को भी नीचा नहीं दिखाना है, किसी को भी बिलिटल नहीं करना है, किसी के लिए भी जजमेंटल नहीं होना है. और कंटिन्यूसली ये दुआ या मुकल्लिबुल कुलूब सबित कल्बी अला दीनक, इसका भी आप करते रहे, दिल से इसके अल्लाह से दुआ करते रहे, क्योंकि दिस इज अ वेरी ट्रिकी थिंग. इट विल मेक एंड ब्रेक रिलेशनशिप्स लाइक दिस, लाइक अ स्नैप ऑफ अ फिंगर. तो आपको बहुत केयरफुल होके चलना है इस पे. लेकिन यही वो मौके हैं जहां पर आपको अपना अकीदा तौहीद पे इस्तकामत दिखानी है और लोगों की जो आपके लोग हैं लव्ड वंस हैं उनकी भी मदद करनी है इंशाल्लाह. मे अल्लाह मेक इट इजी फॉर ऑल ऑफ अस. इफ देयर आर एनी क्वेश्चंस पर्टेनिंग टू टुडेज टॉपिक प्लीज पूछें, वरना फिर हम लोग पिक की तरफ अभी चलेंगे. मैम बस मुझे ये पूछना था कि ये फास्टिंग परमिसिबल होती है क्या ऑन प्रॉफिट्स बर्थडे? फास्टिंग ऑन प्रॉफिट्स बर्थडे, डू यू हैव अ हदीस स्टेटिंग दैट आपको फास्ट करना? नो नो, बट आई हैव रेड मेनी वेबसाइट्स, बट देयर आर सम ऑफ देम से इट इज परमिसिबल एंड सम ऑफ देम से इट इज नॉट. सी, इट इज परमिसिबल इफ यू आर कांस्टेंटली, अगर फॉर एग्जांपल मंडे थर्सडे को आप नफली फास्टिंग कंटीन्यूअसली रखती हो या अयाम अल बीद की फास्टिंग आप रखती हो, तो इफ यू आर डूइंग इट, या आपके जो छुटे हुए रोजे हैं आप उसको रख रही हो, देन इट इज ओके. बट ऐसा कोई कि भाई सिंगल डे आउट, एग्जैक्टली सिंगलिंग इट आउट अ पर्टिकुलर इबादा, कोई एक पर्टिकुलर दिन में आप कर रही हो सिर्फ इसलिए कि आपको लग रहा है या आपने किसी मैसेज पढ़ा है या किसी स्कॉलर किसी की पर्सनल ओपिनियन है एंड यू डोंट हैव अ सपोर्टिंग रेफरेंस, तो वो कैसे परमिसिबिलिटी होगी उसकी? एंड मैनी अ टाइम्स, मैनी अ टाइम्स मैं इसलिए सोचती हूँ और बोलती हूँ कि सोर्सेज भी जहां से हम इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं अगर वो ऑथेंटिक सही हसन हदीत को फॉलो नहीं करते, बिकॉज देर आर मैनी वीक हदीत जो बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं और वो वाली रेफरेंस को आपके सामने चिपका देंगे. लेकिन यू शुड हैव अ स्ट्रॉन्ग हसन हदीत. जब आपके पास एक स्ट्रॉन्ग ओपिनियन है फिर आप वीक को लेकर नहीं चलेंगे. लेकिन देर आर सर्टन प्लेसेज वेर देर आर नो references available, इज्तिहाद होता है उसमें, scholarly opinion होती है, you have to get into the depth of it and see what is the highly recommended one. वो ही करना है हमको. अब yes, ma'am. On the surface of it, it's a आप रोजा रख रहे हो, but आपको क्या इस चीज के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था या किसी सहाबाज ने किया था? नहीं तो नहीं करना है. और या तो फिर आपके पास refuting हदीत मिल गई है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा नहीं करना है, तो खलास यू आर डन. फिर अपना दिल वहां से हटा देंगे. आप सालों से ये प्रैक्टिस कर रहे होंगे लेकिन जब आपके पास दलील आ गई है तो खलास यू विल फॉरगेट अबाउट इट. ये ना मैटर्स ऑफ हार्ट है, ये बहुत ट्रिकी है
और इस पे जमा अपने कदम जमाने के लिए बहुत जिगरा लगता है, लेकिन इट इज ओनली पॉसिबल बाय द हेल्प ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल। इसलिए बार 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 अल्लाहुम्मा फ़क़ीहना फ़िद्दीन, अल्लाह से दुआ करते रहें, हिदायत की दुआ करें, इल्म की दुआ करें, अमल की दुआ करें, क्योंकि दिस थिंग्स कैन नॉट हैपन ईजिली। मैं आपसे कह रही हूँ, पल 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 इसमें आजमाइशें आपको बहुत आएंगी। इट्स अ जिहाद, इट्स अ वॉर, तो आपको बहुत हिम्मत चाहिए। मे अल्लाह मेक इट ईजी फॉर ऑल ऑफ अस या रब। आर वी क्लियर गाइस? यस मैम। लुबना कुछ एंड करना है आपको या मैं चलूं फिक की तरफ? आई थिंक शी इज बिजी। एनीवेज आई विल स्टॉप दिस रिकॉर्डिंग, जस्ट स्टे विद मी 1 मिनट, आई विल स्विच द रिकॉर्डिंग अगेन। हां,